हेलो गाइज, सत श्री अकाल, प्रणाम और नमस्कार। देखिए आज जो ये जो गाड़ी है ये हमारे पास आई है। ये स्विफ्ट वीडीआई गाड़ी है, डीजल गाड़ी है, ये स्विफ्ट गाड़ी है और इसकी इंजन का कंडीशन पूरा ख़त्म है, इंजन पूरा सीज हो चुका है। ये कस्टमर का कहना है कि उन्होंने किसी लोकल गैरेज में सर्विस करवाया था, तो उनका कहना है कि 25-30 हज़ार रुपया उनसे लिया गया, लेकिन गाड़ी उसके बाद 2-3 हज़ार किलोमीटर भी गाड़ी नहीं चला और गाड़ी का इंजन का देखिए क्या स्थिति है। तो आप लोग से मैं बार बार कहता हूं कि फ्रॉड से बचें और जो भी काम करवाते हैं एक बार अपने सामने करवाएं, ज़्यादा बेहतर रहेगा। देखिए इस गाड़ी का देखिए पिस्टन में कितना प्ले है दोस्तों। ये वाली पिस्टन देखिए, 4 नंबर पिस्टन देखिए, ये पूरा पिघल गया है। जो मैकेनिक थे ना, वो मुझे लगता है कि वो रिंग वगैरह डाल के ही कस्टमर को दे दिया और 25-30 हज़ार रुपये ले लिए। देखिए ये गाड़ी का क्लच प्लेट वगैरह सारा चीज़ हम लोग चेंज करेंगे। क्लच प्लेट देखिए पूरा ख़त्म है, पिस्टन वगैरह सारा चीज़ चेंज होगा इसका। देखिए लेथ पर से हमारी इंजन आ गई है, बोरिंग होके और फेसिंग होके। इसको हम लोग अब अच्छे से डीजल से और पानी से क्लीनिंग करेंगे, उसके बाद उसको अच्छे से फिट करेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, आप लोग वीडियो को कमेंट, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और उन लोगों तक पहुंचाइए जो कि जिनके पास जो भी गाड़ी रखे हुए हैं। और हमारा सर्विस जो है वो कि आपका नालंदा, नवादा से पूरा पटना, गया, जहानाबाद इत्यादि शहरों में है। ये देखिए सारा नया पिस्टन है जो कि हम लोग डाल रहे हैं। इस पर पूरा गैस्केट लगेगा, आप जितना भी इसमें होता है ना पैकिंग, वो सारा पैकिंग लगेगा। इसका पूरा किट आता है, वो सारा लगेगा अच्छे से। जितना भी पार्ट्स है सारा MGO का पार्ट्स है, मारुति जेन्युइन पार्ट्स है सारा। ये देखिए हेड है, हेड फेसिंग होकर देखिए कितना क्लीन है पूरा हेड। अब देखिए हमारे जो टेक्नीशियन हैं, इंजीनियर्स हैं, उन्होंने गाड़ी का इंजन गाड़ी में फिट कर दिया है। अब इसको सर्विस करेंगे। मोबिल फ़िल्टर, एयर फ़िल्टर, कूलेंट, ब्रेक ऑयल, AC गैस सारा चीज़ डालेंगे इसमें नया। उसके बाद हम लोग वॉशिंग वगैरह करके कस्टमर को गाड़ी डिलीवर कर देंगे। चालू करो। देखिए गाड़ी लगभग रेडी है। देखिए एक सेल्फ में गाड़ी चालू हुई है। गाड़ी का आवाज़ का साउंड भी देख सकते हैं आप लोग, गाड़ी का साउंड कितना भी अच्छा है। आज पूरा रात हो गया करते करते। अब हम लोग देखिए वॉशिंग हो गया है गाड़ी का, वो वीडियो में नहीं दिखा पाए। हम लोग फोम वॉशिंग करते हैं, एक्चुअली मैं कहीं चला गया था। ये देखिए वॉशिंग होने के बाद है ये पूरा जो कि है ग्राइंडर से हम लोग पॉलिश करेंगे गाड़ी को। इससे क्या होता है ना, रॉबिन पॉलिश है ये। अगर छोटा मोटा कहीं कहीं अगर हल्का फुल्का स्क्रैच होता है ना, वो सब मिल जाता है, एकदम गाड़ी में शाइनिंग आ जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आप लोग वीडियो को हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि और भी गाड़ियों के बारे में कुछ जानकारी चाहिए होगा तो हमसे ज़रूर बताएंगे आपको।